नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका राणा टेक इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो आज का वीडियो इस पर है कि क्या आपका साउंड जो है वॉल्यूम फुल करने पर ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है या आवाज़ फटने लगती है। तो उसका आज सॉल्यूशन करने वाला हूं दोस्तों, ये देने वाला हूं। तो इसमें जो बैटरी था वो 2000 mAh का था, उसको मैंने बाहर निकाल दिया है और उसके जगह ये USB को काट करके है ना चार्जर में लगा दिया हूँ। ये 2 एम्पियर का चार्जर है दोस्तों। अब चलिए इसको 2 एम्पियर से देख कर चेक करते हैं। यानी 5 वोल्ट पे 2 एम्पियर देता है तो ये 10 वाट का मान के चलिए आपको आउटपुट देगा। तो देखते हैं 10 वाट पे सही से वर्क करता है या नहीं, बैठता फिर भी आवाज़ देखते हैं। चलिए, तो मैंने इसे बोर्ड में लगा दिया चार्जर को। अब साउंड को करते हैं ऑन। ब्लूटूथ मोड। साउंड ऑन हो गया दोस्तों। अब इसे कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट हो गया दोस्तों। अब चलिए इसमें साउंड प्ले कर देते हैं। बजने लगा दोस्तों। केवल अभी ये मोबाइल से ही फुल कर रहा हूँ दोस्तों। अभी वहाँ साउंड में फुल नहीं किया हूँ, केवल मोबाइल से कम ज़्यादा कर रहा हूँ अभी। अब चलिए साउंड में फुल करते हैं दोस्तों। अब साउंड में फुल हो गया दोस्तों। अब इसको साउंड यहाँ मोबाइल से कम कर लेते हैं, उसके बाद में प्ले करते हैं। फिर भी सप्लाई बैठ रहा दोस्तों 2 एम्पियर पे भी। प्रीलोडेड गानों वाला कीपैड फोन धमाकेदार। अभी भी सप्लाई बैठ रहा है दोस्तों। सत्य सनातन धर्म देखो आया है जहां लिए 75% वॉल्यूम पे सही से बज रहा है दोस्तों। 75 के पार करने पर वॉल्यूम को ये कट कट के आवाज़ आ रही है इसमें कुछ इस प्रकार। चलो चलो अयोध्या धाम जहां 1500 प्रीलोडेड कोई देव नहीं। चम के चम चम बोलते रहो, बोलते रहो। एक प्रॉब्लम तो फिक्स हो गई दोस्तों। ये ऑटोमेटिक बंद नहीं हो रहा है। जिस तरह बैटरी पे चलाने पर बंद हो जा रहा था 100 पे वॉल्यूम ले जाने के बाद, ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। लेकिन अभी भी आवाज़ फट रही है। इसको कम से कम चाहिए 3 एम्पियर दोस्तों 5 वोल्ट पे। जैसे ही 75% से ज़्यादा वॉल्यूम किया जा रहा है तुरंत आवाज़ फट जा रही है। इसको आप 75% तक ले जाइए, बजाइए, कोई दिक्कत नहीं है 2 एम्पियर पे। और 3 एम्पियर जब आपके पास चार्जर हो तब इसको फुल करके बजाइए, कोई दिक्कत नहीं। क्योंकि इसमें 10-10 वाट के लगे हैं कम से कम, मान कर चलिए स्पीकर, तो यानी 20 वाट हो गए। तो अंधेरा 10 ही वाट, ये है 20 वाट का। तो कहाँ से उसको मिल पाएगा पूरा कहाँ से बजेगा बढ़िया से। इसलिए सप्लाई बैठ रहा है दोस्तों। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ।